हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। ये है पेपा पिग्स, एवेंजर्स, पावर रेंजर्स, डोरेमोन भी है। तो गाइस आज हम लोग जाएंगे सॉफ्ट टॉयज की पार्टी में। तो चलो चलते हैं। तो गाइस जल्दी से इन व्हीकल्स में बैठ जाओ। देखो इतने सारे व्हीकल्स आ गए हैं। चलो जल्दी से बैठते हैं। वाओ, जॉर्ज एंड पेपा बैठ गए। चलो मम्मा पिग आप भी बैठ जाइए। चलो फादर पिग आप भी इसमें बैठ जाइए। चलो एवेंजर्स तुम डंपर में बैठ जाओ। चलो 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 जेसीबी में कौन बैठेगा गाइस? पावर रेंजर्स। वाओ वेरी नाइस। चलो गाइस अब हम चलते हैं। चलो चलो जेसीबी तुम भी चलो। फादर पिग मम्मा पिग चलो। ओ वाह गाइस हम पार्टी में पहुंच गए। लेकिन देखिए गाइस यहाँ पे कितने सारे लोग हैं, जरा देखे तो। ओ वाह गाइस सॉफ्ट टॉयज की पार्टी में देखो कितने सारे लोग आए हैं। एनिमल्स, डोरेमोन, वाओ बर्ड्स, यहाँ पे इतने सारे व्हीकल्स, हॉर्स राइडर। वाओ गाइस और देखो अब ये डांस शुरू करने वाले हैं। सबसे पहले रैबिट। वाओ अब रैबिट आएगा डांस करने के लिए। और ये देखो रैबिट खड़ा हो गया। और ये देखो गाइस कैसे कैसे डांस करता है। ओ वाओ, ओ वाओ वेरी नाइस। ओए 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 वाओ। ओ अब पप्पी की बारी। ओ वाओ, ओ देखो देखो कैसे डांस कर रहा है। वाओ गाइस ओ ये देखो। ओ अब कौन नाचेगा? अब ये छोटा प्यारा बियर। ओ वाह, ओ ये देखो कैसे कैसे नाच रहा है। ओ वाह, ओ ये तो ब्रेक डांस कर रहा है गाइस। वाह। ओ स्नेल, स्नेल भी नाचेगा। स्नेल कैसे नाचेगा? ओ ओ ओ ओ वाह। ओ ये क्या? स्नेल तो कुछ अलग ही दिखा रहा है। ओ वाह, इसने अपने पंख खोल लिए गाइस। ओ ये पंख नहीं है, इसके पैर है। ओ वाह वेरी नाइस। ओए होए। ओ वाओ अब डक नाचेगी गाइस। वाओ ओ कैसे नाच रही है डक। ओ वाओ ये डक ऐसे नाचती है। वाओ कितनी प्यारी डक है। वाओ ओ अब टाइगर एलिफेंट। ओ वाओ ओ वाओ अब एंडिंग में कौन नाचेंगे? हमारे आज के सुपरस्टार ये है हमारे बियर। चलो वाओ, चलो एक टांग ऊपर उठा के दिखाओगा बियर। ओ वाओ गाइस ये देखो कैसे एक टांग ऊपर उठा के नाच रहा है। वाओ ओ वाओ ये तो बड़ा अच्छा ना डांस करता है। वाओ गाइस ओ ये देखो कितना अच्छा स्टंट करे बियर ने। तो जल्दी से गाइस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय बाय।